ज़करिया है ये। मैसेज आता है पाकिस्तान और ज़करिया देर से निकलेंगे। पाकिस्तान और ज़करिया इस पर दोनों लेट जाएंगी। ये तो अब अभी पहुँची है, अभी रात में ही जाएगी। और ये तो सुबह इसका 7 बजे का टाइम है। यहाँ से निकलती है। हाँ, पहुँचने का टाइम सुबह का है 8:30 7 बजे का है। ऐसे ही 12 घंटे लेट। 12 घंटे तो आराम से लेट होके आ रही है। हाँ, ही लाएंगे ज़करिया है 9013। बस कुछ हैं भी जो लेट है, बाकी तकरीबन टाइम पे आ गई हैं। इंशाल्लाह बाकी सब आ जाएंगे। और वो भी मर के लेके आ रहा है। ये हमारी भी चलने वाली है।